भाई यार आज विन नहीं जाएगी भाई। सो हेयर वी विल बैक टू अगेन न्यू एपिसोड भाई। तो क्या हाल है अपने भाइयों का? सारे के सारे चल रहे एकदम सही सेट होंगे। तो भाई काफ़ी टाइम के बाद ब्लॉग बनाया जा रहा हूँ, ठीक है। और भाई भाई कैसे भाग रही है यार। चलो भाई ये रास्ता ठीक है, काफ़ी हद तक सही है यार। क्या भाई यार मुझे तो ना स्पीड थोड़ी ज़्यादा लगती है ना। सही है भाई, डेजर्ट मैंने स्पीड थोड़ी ज़्यादा लगती है यार कि अब बस निकलने वाले खत तो ऐसा होता है भाई। देखते हैं भाई, मैं तो वापस आ रहा हूँ भाई, वापस बंद करना पड़ेगा ना ये, किस लिए आपको पता ही होगा भैया। सिस्टम यो सिस्टम 2 मिनट में वापस जाके तो आ ही जाऊँगा, बट स्टिल कोई आ ना जाए भाई जब तक, है ना। आज बंद क्यों हो रही यार, पता नहीं भाई, है ना।